चार्ज आराम से। आगे लिखा है बोले दीर्घायुत वाक्य कला या वर्च से सिखाई असठ। बोले शिखा के विशेष महत्व के कारण ही हिंदुओं ने यवन शासन में अपनी शिखा की रक्षा के लिए सिर कटवा दिया पर शिखा नहीं कटवाई। मुसलमानों के राज्य आए, मुसलमानों ने कहा चोटी काटो, तो हिंदुओं ने कहा मुराद सिर कटा लेंगे लेकिन चोटी नहीं कटाएंगे। कितनी बढ़िया बात कही। और कितने दुख की बात है कि आज हिंदू उसी शिखा को अपने हाथों काट रहे हैं। धर्मशास्त्र में लिखा है शिखा ना रखने का प्रायश्चित बताया गया है। शिखां छिन्दन्ति ये मोहा द्वेष ज्ञानतोपि वा तप्त कृच्छ्रेण सुदीयन्ति तयो वर्णा द्विजातयः। ये श्लोक आया लघु हरित में। तीन वर्णों के जो द्विजाति लोग मोह से द्वेष से अथवा अज्ञान से अपनी शिखा काट देते हैं वे तप्त कृच्छ्र व्रत करने से शुद्ध होते हैं। आगे लिखा अत चेत प्रमादान शिखम उपनम शाकोशी शिखाम ब्रह्म ग्रंथि समन्विता दक्षिण कर्णोपरी आशिखा बंदा वतिष्ठे। ये श्लोक है काठक गृह सूत्र का। यदि कोई मनुष्य प्रमाद वश शिखा सहित क्षोर हजामत करा ले तो वह ब्रह्म ग्रंथि युक्त उषा की शिखा बनाकर दाहिने कान पर तब तक रखे जब तक बांधने योग्य शिखा ना पड़ जाए। यदि उपाय बताया यदि 70 वर्ष की अवस्था के बाद वृद्धावस्था में बाल झड़ जाने के कारण शिखा ना रहे तो यथासंभव चारों ओर बचे हुए बालों से शिखा बनाकर नित्य कर्म करता रहे। यदि बाल बिल्कुल ना हो तो कुसा आदि की शिखा रखकर नित्य कर्म करें पर शिखा शून्य कभी ना रहे। सतत युद्धम पूजेत्यः पूर्वतः पृष्ठोत्तरपि वा पार्श्वतः परितो वापि समुद्भूतेश्च रोमभिः शिखा कार्य व्रतेन न चेने उपपद्यते तत्स्थाने सर्वशून्य परितो वापि किं पुनः ब्राह्मणे सूचना एवं तानि लोमानि धारयेत् अन्यथा न भवेदेव तथा तस्मात् समाचरेत्। ये श्लोक अंगीर स्मृति का है। अब आगे का प्रसंग कल दोपहर में लगभग 3:30 बजे से सुनाने का विचार है। श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय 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 हनुमान गोसाई जय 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 हनुमान गोसाई जय जय कृपा करो गुरुदेव की नाई कृपा करो गुरु श्री राम जय राम जय राम श्री राम जय राम जय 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 जय राम।